सुनो, अच्छा मैं थोड़ी देर सो रही हूँ, मुझे 45 मिनट्स के बाद उठा देना। ठीक है। याद ठीक से है। उठा देना, मुझे घर का काम करना है। हाँ उठा दूंगा, परेशान मत हो जाओ। एक काम करता हूँ, अलार्म लगा देता हूँ, कहीं मैं भूल न जाऊँ। अलार्म बज गया, उठा देता हूँ अब। सुनो, उठो उठो। क्या एक तो घर का सारा काम करो, थोड़ी देर सो तो तुम ऐसे उठा देते हो। एक तो सारा काम मैं करती हूँ और तुम कुछ करते नहीं बेचारा हो। को वो तो तो शुक्र डांट है पड़ मेरी रहा है। शादी तुमसे हो गई, वरना कोई और यहाँ पे टिकता भी नहीं। अरे पर तुम्हें तो लाइक बोला था फॉलो और उठाने के लिए। सब्सक्राइब करो जल्दी चुप से। करो तुम। हे भगवान, ये और